अरे बेटा, आज तक मैंने डॉल्फिन का झुंड नहीं देखा। जा मेरे लिए समुद्र से डॉल्फिन का एक झुंड पकड़ ला। ठीक है माँ, जाता हूँ। मेरी माँ मुझे ठीक से नहाने भी नहीं देती। आज समुद्र से सबसे बड़ा डॉल्फिन का झुंड पकड़ के लाऊंगा। मेरी माँ खुश हो जाएगी। वो समुद्री जानवर, हट जा मेरे रास्ते से, नहीं तो तुम दोनों को जान से मार दूंगा, समझा? समुद्री जानवरों को तो मार दिया, अब मुझे डॉल्फिन का झुंड ढूंढना है। वो डॉल्फिन का झुंड, चल मेरे साथ, नहीं तो तुझे भी जान से मार दूंगा, समझा? जल्दी बाहर आओ, आपके लिए डॉल्फिन का झुंड ले आया। अरे वाह बेटा, तू तो सच में मेरा चांद का टुकड़ा निकला रे।